अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शहजाद अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोबाइल नॉलेज। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन घंटी का निशान को भी ज़रूर प्रेस कर लें, क्योंकि मैं बहुत सारी वीडियोज़ आपके लिए ऐसी लेकर आता ही रहता हूँ जो मोबाइल रिपेयरिंग से मुतल्लिक़ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। तो दोस्तों, आज हमारे पास वीवो S1 मोबाइल है जिसमें बहुत फ़ोन में ये फ़ॉल्ट आता है कि इसका जो रिंगर प्रॉब्लम करता है। दोस्तों, रिंगर प्रॉब्लम ये करता है कि इसका जो रिंगर है इसकी रीडिंग तो आती है दोनों पॉइंट्स की, लेकिन ये सिर्फ कट कट के सिवा इसकी आवाज़ नहीं आती। जब हम इसमें कोई चीज़ प्ले करते हैं, वीडियो वगैरह प्ले करते हैं या कि कॉल के ऊपर स्पीकर को ओपन करते हैं तो इसकी सिर्फ कट कट की आवाज़ आती है, तो जबकि इसकी आवाज़ जो है वो नहीं आती। तो इसका जो सलूशन है दोस्तों, इसका बहुत ही ज़बरदस्त सा एक जुगाड़ है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आपने जो इसका सबसे पहले बोर्ड को बाहर निकाल लेना है और ये जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो ये कैमरे को ओपन कर लेते हैं, कैमरे को निकाल देते हैं दोस्तों इसमें से। और ये देखें, ये जो आपके को सामने पतरी नज़र आ रही है, इसके नीचे इसका रिंगर आईसी लगा होता है। तो दोस्तों, आपने इस आईसी को रिप्लेस नहीं करना, चेंज नहीं करना, सबसे पहले आपने एक ये जुगाड़ लगाना है दोस्तों। तो ये वीवो S1 का ये फ़ॉल्ट अक्सर इससे दूर हो जाता है, तो मैंने सोचा कि ये वीडियो आपके लिए क्रिएट कर दूं। तो करना क्या है दोस्तों, आपने इस ये वाला जो पोर्शन है, आपने इसमें ये आपके पास MBC हो या पेट्रोल हो, तो आपने इसको अच्छे तरीके से भर देना है। ये जैसा कि मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ, ये देखिए, आपने अच्छे तरीके से इस पेट्रोल को इसके अंदर डाल देना है। तो ये देखें, तो आपने इसको बिल्कुल फिल कर देना है पेट्रोल के साथ दोस्तों। और उसके बाद आपने इसको थोड़ी देर के लिए दोस्तों छोड़ देना है, जस्ट 1 या 2 मिनट के लिए। ये देखें दोस्तों, और 1 या 2 मिनट के लिए छोड़ देने के बाद आपने क्या करना है दोस्तों, आपने हॉट गन की मदद से इसको जो है वो हीट करवाना है ऊपर से। तो दोस्तों, ये वीवो S1 में ये अक्सर जो रिंगर का फॉल्ट आता है, ये इस मेथड से ये सॉल्व हो जाता है। तो अगर इससे सॉल्व ना हो तो आपको रिंगर आईसी चेंज भी करना पड़ सकता है, लेकिन बहुत सारे फ़ोन जो है वो इस मेथड से ओके हो जाते हैं। तो आपने इसको हीट गन की मदद से अच्छे तरीके से हीट करवा देनी है। तकरीबन दोस्तों, आपने 1.5 से 2 मिनट इसको ऊपर से हीट करवानी है। इसको अच्छे तरीके से आपने इसको हीट करवानी है दोस्तों। तो दोस्तों, ये मेथड आपने करना है दोस्तों वीवो S1 मोबाइल में। तो उम्मीद है कि इस मेथड से आपका भी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा आपके फ़ोन का। तो आइए अब हम इसको चेक करते हैं और देखते हैं कि हमारे फ़ोन का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो अक्सर दोस्तों फ़ॉल्ट, ये जो मैंने मेथड बताया है ये फ़ॉल्ट ये आता है कि मैं फिर आपको बता दूं कि जब इसका हम रिंगर ओपन कर अपना कोई वीडियो वगैरह प्ले करते हैं तो रिंगर की आवाज़ नहीं आती, सिर्फ कट कट की आवाज़ आती है। तो इस प्रॉब्लम का ये सोल्यूशन मैं आपको बताया हूँ। तो मोबाइल हमारा ऑन हो चुका है दोस्तों। अब इसको चेक करते हैं कि हमारे फ़ोन का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं।
दोस्तों हम इसकी जो है रिंगटोन है वो ओपन करके देखते हैं। ये देखें दोस्तों, तो हमारे फ़ोन का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे हेल्पफुल वीडियो आपके लिए लेकर आता ही रहता हूँ। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ, नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए शहजाद अली को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।